So hello guys, welcome to our new stream. It's me Blogspan 2526. Today we are going to start a new series of Noob to Pro. तो मैं सबसे पहले बैंडेज को ग्राइंड करना शुरू कर देता हूँ। यार ये बैकग्राउंड का आवाज़ बहुत ज़्यादा है, थोड़ा कम कर देता हूँ। और ये है मॉडर्न कर देता हूँ सिस्टम। बहुत ही ज़्यादा आवाज़। आज भी सोच रहा 50 लेवल पे ग्राइंड करते, जिससे कि जाते करते हम लोग जा सकते। ये स्ट्रीम एंड कर, ये वीडियो एंड कर देंगे। ये मेरी मेन आईडी नहीं है, मैंने एक न्यू आईडी बनाई है बस इस सीरीज़ के लिए। मेरी मेन आईडी पे अगर किसी को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजनी है तो मेरी मेन आईडी को मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, अगर किसी को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजनी होगी तो। ये पाँचों को एक साथ मारो। अभी सबसे पहले स्टैट्स ही नहीं डाले, काम करते हैं। सबसे पहले स्टैट्स डालते हैं 6 मिली 6 डिफेंस। हाँ ऐसे ठीक है। ओ भाई तू किधर है? पाँचों के पाँचों। हाँ कोई एक फ्रूट दे देता, कोई कुछ डाल के मार दिया। इस आईडी पे मैं हर 3 दिन में एक वीडियो डालूँगा, और हमारी जो मेन आईडी पे कॉम्बोज वाले वीडियो है वो तो हमारे जारी रहेंगे। मैं सोच रहा हूँ कि मैं पहले 2 आइलैंड पे तो 2x XP कोड नहीं डालूँगा, या फिर जंगल पे एक कोड डालूँगा, और आइलैंड पे हम एक ही कोड डालेंगे, जिससे कि हमें थोड़ा सा ही सेव भी हो जाएगा हमारे कोड सेकंड सी के लिए। कुछ आइलैंड है जहाँ पे कोड की ज़रूरत पड़ेगी सेकंड सी, जैसे कि हमारा लास्ट जो आइलैंड है उस पर कोड की ज़रूरत पड़ सकती है, या फिर वो स्वान पायरेट वाला, क्योंकि वहाँ पे तो मैं लिटरली 50 लेवल ग्राइंड करने होते हैं, और वहाँ के एनपीसी भी बहुत दूर दूर। मेरा लेवल 9 हो गया और मेरे पास 1000 रुपये आ गए हैं। तो मैं सबसे पहले कटलास कौन खरीदता है भाई? कटाना खरीदो, कटाना। ये कटाना खरीद ली। ये सबसे पहले सबको इकट्ठा करो। यार एनर्जी ख़त्म हो जा रही है। मैंने इतनी एनर्जी डाली है तभी एनर्जी ख़त्म हो जा रही है। और मैं फ़िलहाल तो मोबाइल पे खेल रहा हूँ, पीसी पे प्रॉब्लम मैं यूज़ करता हूँ, वो चल नहीं रहा है फिलहाल पीसी पे, इसीलिए मैंने अब तक पीसी पे वीडियो पीसी पे डालूँगा। यार क्या यार मत मारो। डिफेंस में स्टैट्स डालते हैं। चलो फाइनल सेकंड आइलैंड पे जा रहे हैं हम लोग, और हम तैर के जा सकते हैं। और मेरी रेस में ह्यूमन रेस चलो पहले पॉज लेते हैं, फिर बात करते हैं। फाइनली 2 मिनट से स्विमिंग के जा रहा था, पहुंच गया। अभी ऊपर कैसे जाओ यार? क्या ये ले, यहाँ के एनपीसी डैमेज बहुत ज़्यादा देते हैं, तो मुझे स्वॉर्ड में भी स्टैट डालने पड़ेंगे।
एक तो ये एनपीसी बहुत दूर है, इकट्ठा करने में प्रॉब्लम हो जाएगा। देख रहे हो डैमेज देख रहे हैं इनका। 3 पॉइंट्स डाल देता हूँ स्वॉर्ड में। ये लो भाई, कटलास और कटाना दोनों सेम है, तो फ़ायदा क्या है दोनों में से कुछ खरीदने का। दोनों की स्पीड भी सेम है, डैमेज भी सेम है। मुझे तो समझ नहीं आता तो डाला क्यों रखा है। मेरी जो मेन आईडी है वो भी मैं एक बार दिखा देता हूँ इसमें सर्च मार के, रुको। उसकी मेरी बाउंटी और वो सब दिखा देता हूँ। रुको, ये देखो, तुम्हें इधर यूज़र नेम डालना होगा AOE 173829 HSGS। अभी आएगी। अबे आई क्यों नहीं? ये पीछे करो, अब आएगी। आ जा यार। अबे मैं यूज़र तो गलत नहीं डाल रहा तो भी नहीं आ रही है, पता नहीं क्या तकलीफ़ है भाई। पीछे से ग्राइंडिंग चालू रखते हैं, शायद नेट प्रॉब्लम रहेगा। और वो यूज़र नेम देख लिया ना आपने तो वही, और मेरा मेन आईडी का यूज़र नेम है। अगर तुम्हें रिक्वेस्ट डालनी है तो तुम डाल सकते हो। मुझे मेरी आईडी में ऑलमोस्ट सब कुछ है मेरे पास, पर मुझे तुम गाइस लोगों की हेल्प चाहिए। अगर किसी के पास अपना V4 मैक्स है तो प्लीज़ मुझे मदद कर दो। मेरा V4 मैक्स नहीं है। प्रॉब्लम होता है कि इधर मेरा एक तो नेट इतना घटिया है, मैं V4 में लड़ाई करने जाता हूँ इतना लैग होता है कि बाद में पता चलता है मैं मर गया। मतलब प्रॉब्लम है ये। एक बार खुद से V4 जीता था गैस यूज़ करके, और दूसरी बार मतलब पहली बार जो सबसे पहले ट्रायल जीता था वो दोस्तों ने रीसेट कर दिया था। तो कोई दोस्त नहीं है मेरे पास अच्छे खासे वाले। 700 दोस्त लेके बैठा हूँ पर एक भी लॉयल नहीं है। अभी स्टैट्स मिले तो सब स्टैट्स अभी मैं स्वॉर्ड में डालने वाला हूँ फ़िलहाल। मेरा एक बार लेवल 50 हो जाए फिर गाचा मारूंगा। होप सो तभी मुझे लाइट फ्रूट मिले तो ये सीरीज़ बहुत इजी रहेगी आगे हमारे लिए। अभी मैं डालने वाला हूँ कोड, एक कोई तो कोड डालते, चलो रिडीम एक्सियोर वाला डालते, वो बहुत इजी है, मुझे वो ही पसंद है। चलो ये वाला कोड डाल दिया है। सबसे पहले जल्दी जल्दी इन मंकी लोगों को पेलते। गाना गाने लग गया। मारो मारो मारो। ले मर गए दोनों। अभी उधर से लेके आते किसी यहाँ पर, और नहीं है क्या? एक को मारते इधर, उधर जाके फिर 3 को मारेंगे अगर रहेंगे तो। इधर है क्या? कोई नहीं है, उधर स्पॉन हो गए रहेंगे। थर्ड सी में ना ग्राइंडिंग सबसे हार्ड है, क्योंकि प्रॉब्लम है थर्ड सी में ये है कि उधर के एनपीसी स्पॉन होने का नाम ही नहीं लेते जल्दी से। ये कौन है बे? हैकर भाई, सर्वर में बोलता है आई एम हैकर। अबे रॉबलॉक्स तू बोलने कैसे दे रहा है इसको? टैग मार लो। देखो मैं उसका यूज़र नेम दिखाता हूँ, सब लोग रिपोर्ट मारो मिलके। हैकर है साला भाई, क्या बच गया। ये लो, इधर कोई तो बंदा है। अरे वाह, फ्रूट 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 मुझे दे दे, फ्रूट भाई मुझे दे दे, मुझे दे दे, मुझे दे दे, मुझे मुझे मांग देता हूँ। अरे यार ये क्या? ले, अरे क्या कर रहा है भाई? देने का इरादा ही नहीं है क्या? ड्रॉप कर। अबे उसने उठा लिया, मार दो क्या इसको? 20 लेवल जाना पड़ेगा। कैसे आदमी है यार, मदद नहीं करते यार। चलो जीमो 50 लेवल होना जल्दी से जल्दी। मैं क्या टाइम पास कर रहा हूँ
50 लेवल मतलब पायरेट आइलैंड तक हम पहुंच जाएंगे आज। अभी गोरिल्लास का क्वेस्ट तो 15 पे ही था, और फिर ये कब है गोरिल्ला किंग का, तो 20 पे है। तो मैं गोरिल्लास करने जाऊँगी क्यों, इधर ही एक क्वेस्ट करके चला जाता हूँ ना, अच्छा रहेगा वो जाना। मेरे लॉन्ग वीडियोस कोई देखता ही नहीं है, मैंने 2 ही डाले, वो भी अलग गेम के, तो वो अलग ही बात है। प्लीज़ भाई सपोर्ट करो। अगर 1000 सब्सक्राइबर हो गए ना, तो मैं मेरी आईडी से एक फ्रूट गिव अवे करूँगा। और कौन सा फ्रूट गिव अवे करूँगा, लाइटनिंग फ्रूट गिव अवे करूँगा। मतलब जिसको भी अवेकन करना हो लाइटनिंग, उसकी मदद हो जाएगी। डिस्कॉर्ड सर्वर अब तक मैंने बनाया नहीं अपना, जब बना दूंगा तब तुम लोग ज्वाइन कर लेना। अभी तो 25 सब्सक्राइबर है, वो भी मुश्किल से हुए। शॉर्ट्स डाल के इतने कॉम्बोज डाले हैं, ये अच्छे खासे आए। वैसे अच्छे भी नहीं है इतने भी कॉम्बोज, मतलब जो अच्छा नहीं है वो मैं बता देता हूँ। स्पिरिट वाला अच्छा नहीं है कॉम्बो, क्योंकि उस कॉम्बो के अंदर मेरा इतना लैग खा रहा था। प्लस मेरे फ़ोन में पता नहीं स्पाइकी ट्राइडेंट काम ही नहीं कर रहा है उस एनपीसी पे। ओपोनेंट पे काम करते पर एनपीसी पे काम ही नहीं करता स्पाइकी ट्राइडेंट, इसीलिए मैंने यूज़ ही नहीं किया। इधर नीचे पैसा होता है ना, पैसा ले ले। अरे यार किसी ने तो पहले उठा लिया। कटाना भाई क्या यार, गोरिल्ला किंग को मारते हैं। गोरिल्ला किंग इसके पीछे है क्या, वो रहा उधर। एक क्वेस्ट करूँगा तो शायद हो जाएगा, एक ही क्वेस्ट से हो जाएगा, मुझे तो लग रहा है, मुझे लग रहा है। मैंने मांगा था फ्रूट, मेरे को तो दिया नहीं, उसको दिया वो बंदा ही लीव कर गया। इस बंदे को मारना मुश्किल है, कॉम्बैट यूज़ करते हैं, पर पता नहीं कैसा अजीब है यार। मैंने अब तक कभी भी मेरी आईडी में कॉम्बैट की मास्टरी नहीं की थी, पता है। 7 मास्टरी पे अभी भी ये वाला मूव एक बार में मार देगा मुझे। अबे मेरे पास इतने स्टैट्स है, मैं डाल क्यों नहीं रहा सब। अरे यार ये क्या कर दिया मैंने, मुझे थोड़े से बचाने चाहिए थे, डिफेंस में डाल देता। दूर रहो, अभी मारेगा मारेगा मारेगा। अबे मार, अरे भाई मार ना। मेरी मेन आईडी के अंदर मेरे पास सोल गिटार वो सब कुछ है, बस ड्रैगन स्टॉर्म नहीं है, और मैंने सब मिलीज को अनलॉक किया है। अच्छी आईडी है, वो भी आ गया भाई। इसको मारते वक्त एक बार तो तुम मरे ही होगे कोई भी। हाँ मेरी मेन आईडी में मैं नहीं मरा था तभी, क्योंकि मैं वो यूज़ कर रहा था ब्लेड फ्रूट। वो फ्रूट का यूज़ अच्छा है इसके सामने, क्योंकि वो बंदा को दूर ही रखता है। मैंने पूरा ऑलमोस्ट पूरा फर्स्ट ही मैंने ब्लेड से ही ग्राइंड किया है, पर फिर मेरे दोस्त को ना कुछ दिनों से अच्छे फ्रूट मिल रहे थे, तो मैंने उससे ही गाचा करवा लिया, तो उसमें से बुद्धा निकल गया। फर्स्ट सी में ही बुद्धा मिल गया तो मैंने खा लिया। अब ये मारेगा पक्का। और फिर तभी जस्ट ये अपडेट आया ग्रेविटी फ्रूट का रिवर, मुझे लालच आ गया, मैंने बुद्धा को छोड़ के ईगल खा लिया। ईगल की मास्टरी करने में निकल गई हिकड़ी मेरी, क्योंकि जो फर्स्ट सी के जो पहले एनपीसी है ना, वो लोग इतने दूर है ना, उनको इकट्ठा करने जाता हो तो अपने आप ही दूर हो जाते हैं। यार मर भी जाओ ना भाई साहब, मर जा। मुझे नहीं मरना था, अपोनेंट को मारना था, पर यार क्या ही है, क्या ही नूब जैसे खेल रहा हूँ। मुझे अभी 5 मिलियन होना है मेरी आईडी में, उधर मेरी बाउंटी 4.3 मिलियन है, कल तक 4.4 थी। जंगल पे एक क्वेस्ट कर लेता हूँ, मंकी वाला तो हो जाएगा शायद, 2 लेवल बढ़ेगा। कितना चाहिए, 4000। मंकी कितना देगा, मंकी शायद, अरे क्या ही, कोई हाथ से हटाओ।
अब सही है। मंकी देगा मुझे पूरा 2300 XP। अबे गोरिल्ला मारो फिर। 4500, मतलब 2 लेवल बढ़ने जितना तो ये XP दे देगा मुझे। कूदो कूदो। कितने मारने? 8 मारने। अभी मैं एकदम शांति से वीडियो बना रहा हूँ, मजा आ रहा है। अभी रोज मम्मी बुला लेती है वीडियो करते करते, इसीलिए मेरे वीडियो ज़्यादातर टाइम आते नहीं। एक तो मैं स्कूल का लड़का हूँ, मैं स्कूल का हूँ, मतलब ज़्यादा भी बड़ा नहीं हूँ उम्र में। वैसे स्कूल में तो सबसे बड़ा ही हूँ। अबे कैसे है? क्या तकलीफ है? अच्छा ये अरे यार रुको यार, 6 पे रखते हैं। सब स्टैट्स वार्ड में जा रहे हैं, डिफेंस में कुछ घंटा नहीं जा रहा। पैसे भी तो चाहिए मुझे। ये भी ख़त्म होने को आ गया। ये लो, मार गए। लास्ट के दो किधर मिलेंगे यार? एक तो इधर ही है और एक्स में आ गया। नाइस वन। जल्दी मारो लास्ट। आइस को गया ना, मैं आइस वाले को उधर से हाकी खरीद लूँगा। सबसे पहले तो हाकी होती है 25,000 की, जैसे ही 25,000 होंगे वैसे ही उधर जाके हाकी खरीदूँगा। अभी जाना है पायरेट विलेज, वहीं पर हमारा होगा 50 लेवल और फिर हम गाचा करेंगे और ये वीडियो उधर ही एंड हो जाएगा। अभी 17 मिनट का हो गया है ये वीडियो। 17 मिनट में क्या ही मैंने घटिया ग्राइंडिंग की है। ब्रिगेड खरीद के जाएंगे मस्त से एकदम। अरे बज गए भाई, 2:30 बज गए हमारे इधर। चलो मम्मी कभी भी आ जाएगी अभी, तो फिर वीडियो एंड करना पड़ेगा, थोड़ा जल्दी करना पड़ेगा। 20 लेवल और। अबे यार मुझे उधर लगाना चाहिए था, होम पॉइंट लगाना चाहिए था, मैं भी भूल गया। एक बार अच्छा खासा लेवल हो जाए, सबसे पहले तो सेबर लूँगा। अरे वाह, बारिश शुरू हो गई इधर। बारिश के चक्कर में मैंने देखा ही नहीं कि मैं किधर घुसे जा रहा हूँ। खिड़की के बाहर देख रहा हूँ भाई साहब। चल ना भाई, अरे चल यार, दिमाग का भाजी पाला कर रहा है। आवाज़ बढ़ाता हूँ थोड़ा, पीछे एकदम सन्नाटा आ रहा है। इतना सही है भाई, बहुत ही ज़ोर से बारिश आ गई यार। अबे पहुँच चुके हैं गाइस। यहाँ पर हम पायरेट का क्वेस्ट लेंगे। हमारे पास क्या इनफ पैसा है कि हम डुअल कटाना ले? अभी वो अच्छी रहेगी हमें ग्राइंडिंग के लिए। मुझे नहीं लगता हमारे पास उतना पैसा है। 12,000 मैंने 1,000 तो उसमें भी डाल दिया। अभी ये कितना देगा? 3,000 देगा ना, हो जाएगा हमारा। अरे यार मैं इस बंदे के साथ क्यों लड़ रहा हूँ? चलो पीवीपी करते भाई, आते ही पीवीपी ले। ये ले ये ले ये ले ये ले ये ले, इससे बाउंटी लूँगा मैं बाउंटी। अरे यार ये क्या मज़ा आता है इतने से लेवल पे बाउंटी लेना। क्या पीवीपी एनेबल करेगा? अरे इधर से डायमंड चेस्ट उठाओ सबसे पहले। ये इधर उठाओ। हाँ 2,000 रुपये। क्या ही सुकून मिलता है यार।
डायमंड मैं जाता था भाई। मैं कुछ बोल रहा था, मैं प्रिजन पे जाता था मनी ग्राइंड करने, जो भी मैं फर्स्ट में था, क्योंकि वहाँ पे 3 बॉस होते थे। तीनों की मदद से जो मनी ग्राइंड होता था ना भाई, क्या मजा आता था। ऊपर से उधर डायमंड चेस्ट और 2 गोल्ड चेस्ट थे और एक सिल्वर चेस्ट भी था, तो क्या ही पैसा ही पैसा। मेरा वो दोस्त था तभी एक, जिसने मेरे बात स्टार्ट किया और मेरे लिए तो हो गया था। और पता नहीं उसके साथ क्या ग्लिच हुआ, वो सेकंड सी में आके वापस से फर्स्ट सी में चला गया। मतलब ग्लिच हुआ उसके साथ, तो उसकी वजह से अभी वो खेलना ही छोड़ दिया था। फिर मैंने बीच में उसके आईडी को हाथ में लिया, मैं उसको बोला कि मैं ग्राइंड करके दे देता हूँ। बुढ़ा खाया जो ग्राइंडिंग की, अभी कम किया। येडे ने क्या किया रहेगा सोचो, उसको गैस मिला। लक देखो उसका, लक अच्छा था, गैस मिला। मैं सोचा कि गैस मिला ना, अब मजे ही मजे होंगे। मैं इसको अपग्रेड करके दे रहा हूँ, ये मुझे गैस देगा, मैंने सोचा ऐसा। उसको गैस मिला, उसने वो गैस खा लिया। ये मैं क्या ही बोलूँ। और मेरा एक दोस्त है, इसी रॉब्लॉक्स में ना डीमन ब्लेड खेलता था, तो हमने डीमन ब्लेड खेलना शुरू किया, तभी उसने रॉब्लॉक्स हमें साथ ज्वाइन किया खेलना। वो बंदा ब्लॉक फ्रूट और डीमन ब्लेड को ना सेम ही मानने लग गया। तो अजीब था। डीमन ब्लेड में ट्रैवलिंग के लिए हम पैराग्लाइडर यूज़ करते हैं, तो वो बोलता था मैं ब्लॉक फ्रूट में उड़ूंगा। कैसे उड़ेगा भाई। मैंने ना उसकी आईडी पे सेकंड सी ला दी, और निशान की आईडी का साथ क्या हुआ पता नहीं, उसकी आईडी हैक हो गई, तो निशान ने इसकी आईडी चुरा ली। अरे मैं उसका नाम क्यों ले रहा हूँ, सॉरी। अगर वो वीडियो देखेगा तो वो मारेगा मुझे। अभी क्या मारेगा भाई, पतला एकदम। ले पैसा, ये फाइनली क्या लेवल बढ़ा। अभी डुअल कटाना खरीद ली। मज़ा आ गया। ये जो है ना, सब हम डिफेंस में डालते जाएंगे। जब तक फ्रूट नहीं मिलता तब तक ब्रूट की क्वेस्ट नहीं हो सकती। पायरेट्स के साथ ही खेलना पड़ेगा। पायरेट्स को 5 मिनट बचे बस, 20 मिनट के चले गया आधे। ये अच्छी रहेगी नहीं। मैंने रिकॉर्डिंग गलती से बंद कर दी थी। लेवल नहीं मारा उसको, देती एक साथ मारो, एक साथ दो। अभी इसका भी मूव यूज, अरे यार क्या कर दिया मैंने मिस। मारते एक साथ मारते रे के सब। सेकंड मूव अनलॉक होने तक तो कुछ नहीं होगा भाई साहब। जल्द से जल्द सेकंड मूव अनलॉक हो जाए। बकंडर मारूंगा अभी, फिर इनको समझ आएगा। 25,000 भी जमा करने हैं, क्योंकि खरीदनी पड़ेगी ना ट्रिपल कटा। मैं क्या क्वेस्ट ले रहा हूँ, क्वेस्ट ख़त्म ही नहीं हुआ है। 4 मिनट बचे। दूसरा इधर आ, ये तीसरा इधर आ। पहले तो 3 को ही मारते, पता नहीं मार देते मुझे। गायब हो गए। अबे गायब मत हो भाई। मैं बीच बीच में पता है खेलते खेलते ना, पहले भी मैं वीडियो बनाता था, चैनल भी बनाता, और फिर मैं क्या करता था, खेलता था बीच बीच में बोलना ही बंद कर देता था। मुझे गेम में इतना ध्यान रहता था कि मैं खेलना ही बंद, भाई बोलना ही बंद। सॉरी, देखो अभी भी क्या ही बोले जा रहा हूँ। मर जाओ भाई, मर जाओ यार, दिमाग खराब करके रख दिया है।
स्टिक चेक कर रहे हैं। हाथी मिल जाए एक बार तो मारूंगा ना। 40 कर दो दिया। ब्रूट्स को मारो, वो तो अलग ही मारते हैं भाई साहब, उनकी पावर तो अलग ही लेवल की है। अलग लेवल की नहीं पर मारते बहुत खतरी है। 55 पे 50 लेवल पे तो गाचा होगा, मतलब शायद आज ब्रूट को ही मार के चले जाएंगे। 2 मिनट के अंदर ब्रूट की एक क्वेस्ट करते हैं जिससे कि अच्छा खासा मिलेगा हमें लेवल प्लस मास्टरी भी। 2 ब्रूट को एक साथ मारते, ज़्यादा भी नहीं चाहिए लालच। सब डिफेंस में डालो। क्या ही मारा है दोनों ने मिलकर मेरे को, इतना मारा। अयो ब्रो क्या हो रहा है। आधे घंटे की स्ट्रीम हो गई, स्ट्रीम क्यों बोल रहा हूँ, आधे घंटे की वीडियो हो गई है और ये टाइम पास चालू है। अरे यार मत करो यार, 1.5 मिनट बचा है, क्वेस्ट करने दो। तो अभी कोई फ्रूट दे देता हूँ। उनका बिगड़ नहीं आ रहा था, कितनी कंजूसी। बंदे के पास फ्रूट था पर उसने दिया नहीं, तो किसी और ही बंदे को दे दिया जो कि लीव कर गया। मुझे नहीं लगता ये क्वेस्ट होगा क्योंकि ये बंदे जिस तरीके से मुझे मार रहे हैं, मुझे ना स्ट्रैटेजी रीसेट करने चाहिए। नहीं करूँगा, वेस्ट हो जाएगा। भाई साहब ये देखो, मार दिया वापस। ये पीसी पे खेलते हुए नहीं होता कभी। पीसी पे अगर तुम नई नई आईडी लेके जाओगे ना, तुम नहीं मरोगे ज़्यादा बार, क्योंकि पीसी पे जो स्मूथनेस होती है ना, वो बंदे छू ही नहीं पाते हमको। वो बंदा इधर है, इधर आ भाई। नहीं होगा यार, 2x XP खत्म। कितने मिलने वाले थे? 22,000 XP मिलने वाला था। जो लेवल बढ़ता ना एक ही बार में खत्म। शायद एक कोड यूज करना पड़ेगा। मर जा मर जा। जब लास्ट बंदे को मारने वाला एक कोड यूज करना। अरे फोन आ गया था मम्मी का। अभी मैं यूट्यूब पे ये वीडियो डालूंगा। हालांकि मैं एडिट कर दूंगा एंड वो सब। इन लोगों ने ना जो टाइम वेस्ट किया है ना, मेरा दिमाग खराब कर दिया है। ये ब्रूट मर ही नहीं रहे भाई, कितने स्टैट्स डालूं? मर जाओ मर जाओ मर जाओ। गुस्सा आ रहा है। अभी ना एक को इतना लो कर दूंगा, ये उसके बाद। अरे भाई दिमाग का दही हो गया मेरे। ये ले मार खा, मैं भागता हूँ और फिर कहाँ डालते हैं यार स्टार्स? भाई कहाँ डालते हैं? सेकंड रिडीम और इधर स्टार कोड हीयो। मार लिया सक्सेस। बड़े वाले 2 3 4 अरे 4 ही बड़ा, मुझे लगा 5 तो बड़े हैं। किससे मारे? पायरेट कितने देते हैं हमें? 13,000 XP। और ब्रूट्स हमें देते हैं 22,000 XP। तो हम ब्रूट को ही मारेंगे। मैं तुम्हें मिलता हूँ अभी 50 लेवल नहीं
लेवल पे मैं आता। तो गाइस मैंने कर दिया अपना लेवल 48। तो लास्ट क्वेश्चन उसके बाद चले जाते हैं गाचा होम पे जाता है सबसे पहले। 21,000 में होगा? नहीं होगा, शायद नहीं होगा। नहीं हुआ तो फिर पैसे ग्राइंड करने पड़ेंगे। वैसे यहाँ पर मैं रुको, उधर पहुँच के नहीं तो बहुत आवाज़ है। तो ये जियोल्स मुझसे 32,000 मांग रहा है, तो इसीलिए हमें इधर ही कुछ क्वेस्ट करने पड़ेंगे। तो मैं सोच रहा हूँ कि गोरिल्ला किंग को ही लपेटते हैं। अरे यार इसको क्या तकलीफ है, इसको तो मार भी नहीं रहा हूँ। गोरिल्ला किंग एक बार मरने के कितने देखा भाई? 2,000 रुपया भाई साहब। पैसे की कमी हो गई है गाइस, पैसे दे दो। कि 32,000 लगेंगे। लेवल बढ़ाऊंगा तो वो भी बढ़ते ही जाएगा। क्या ही बकवास, सारी बकवास नहीं बोलूँ। तो देखो भाई साहब, बंदर लकड़ी देखो अपने दोस्त ने यार। मेरी आईडी से भी रोल कर पाता हूँ, नहीं कर पाऊंगा ना, दूसरा फोन ही नहीं है घर में। मम्मी का है, मम्मी देगी नहीं मुझे। क्या है भाई, इसी लेवल पे आजा लड़ने। मार दिया, वाह शाबाश। 2,000 रुपये मिले, चलो लेवल भी एक बढ़ा, कुछ काम का नहीं था। भी पैसा कहाँ से मिलेगा वही सोच रहा हूँ मैं। 23,000 ही है, 10,000 जमा करके मिलता हूँ मैं। गाइस देखो क्या सीन हो गया। मैं इधर आया था शेफ को मारने, इस बोट से बोट ही चढ़ गई ऊपर। अभी जान दो, पैसे करके मिलता हूँ। फाइनली 5 मिनट ग्राइंड करने के बाद 34,000 मेरे पास हो गए हैं, और शायद से 34,000 का हो ये बात। यस 33,000। लेट्स डू दिस। कुछ तो अच्छा फ्रूट मिले प्लीज। डार्क क्या करे, डार्क खाए हम। फिलहाल तो हमारे पास डार्क एलिमेंटल है ना, क्या इसको मार सकते हैं ये लोग? देखते रुको, चेक करते हैं। मारो, यस एक अच्छा फ्रूट मिल गया है गाइस हमें। ग्राइंडिंग के लिए तो नहीं, पर अभी एनपीसी तो हमें मार नहीं पाएंगे, तो नेक्स्ट पार्ट के लिए वेट कीजिए। दैट्स ऑल फॉर टुडे। हम फाइनली 56 लेवल पे पहुंच गए। मैं 50 बोला था, पर अभी पैसे की वजह से हो गया। पर थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।